Then at the age of 36, something happened to him. He was doing tapas. You see, look, Shah Hussain's grandfather was a Rajput. So there was something of the Indian gene, you know, in him. So he was doing tapas. He was standing in the river Ravi. It's a big thing for a Muslim never to go to mosque, not to read namaz, not to talk of Quran, not to read Quran, not to quote any ayat from Quran. In all his work, Shah Hussain did not become a proselytizer. He's not. And he's very syncretic. Ek jagah kehta hai, Ram naam de bajo, agar Ram naam nahi liya, kedi haj ho gai bande? Agar Ram ka naam nahi liya, to haj kaise ho gai phir? Kabir bhi julaha tha. Shah Hussain bhi julahe ka hi kaam karta tha, kyunki uska father bhi julaha tha, weaver tha. Aur weaving jo hai, weaving jo hai, ye weaving of life's experience ke saath iski analogy hai. I have for several years been very fond of this very great poet. If he had written today, and if he had written in one of the European languages, he would have been a Nobel laureate by any parameter or consideration. But I'm glad he's not a Nobel laureate, because I don't think it's nice to be a Nobel laureate. It's better to be a human laureate. And Shah Hussain is a great poet of humanity, human life, the global condition of human life. That global condition of human life is that it is finite. It is bound between Adi and Anta. It is bound between the beginning and the end. And there is an uncertainty about how much time will lapse between the beginning and the end. Now that uncertainty, and since the end always means end also of connections, of linkages, of relationships, you move away from, it's like it's a change, and you move away. It's like you are in a train, and then you move away, and things are left behind. So death also is a kind of separation. And the whole finite human life is marked by separation. Dukkha, as Mahatma Buddha put it, the core experience of human life is dukkha. And sukha is only absence of dukkha. Sukha is not something positive. So I have always had a very great devotion. In fact, I must take this occasion. I told you last time also, old man has the privilege of being anecdotal. I remember, and I take the occasion to remember my very, very dear, I would say, benefactor friend and a senior colleague in JNU, Professor H.S. Gill. We were together for several years in JNU, and then once we were together in our journey from Bombay to Pune by road, where he introduced me to the Karma Bhumi of Shivaji. And then in Pune, in Bombay, we spent about 2, 3, 4 days together, and we read Shah Hussain. And since then, this is way back, it's difficult for me to remember 2 decades or 3 decades. And we read Shah Hussain every evening for hours over chilled beer. We read Shah Hussain over chilled beer, and it was a great experience. You know, there are two ways to talk about a poet.
or to talk about poetry. One is to talk about it. You talk about the poet, and you talk about the work that he has written, but you talk about it. The other is to read his poetry and expound it and let what you want to say about him emerge from your reading of that poet. So these are two ways. After a brief introduction, after a brief, let me say, a guide, an entry into who and what, like in the old days, the cinema attendants used to take a torch and put you on your balcony seat, fifth from left. So after we are there, I will then actually read out the poems. I don't know how many we will be able to. The first thing I must say is that Shah Hussain is a unique poet. He's a unique poet, and he's a great poet, and he's a poet about the global human condition. So, he's lived from 1539 to 1599 in a city or a town which is only 32 kilometers from the city where I was born. I was born in Amritsar, and he lived in Lahore. And in his 60 years life, his name is Hussain, which is, as you know, the Hassan and Hussain. So many people thought that he's a Sayyid, but he's not. He's an indigenous poet like Guru Nanak. Baba Farid, Waris Shah, and Bulle Shah, these other great poets of Sufi poetry, they were descended from those people who came from Arab, Iran, or Khurasan. But Shah Hussain was a local. He was a local native. And as I said, like Guru Nanak, these are the two poets who are indigenous poets. And there is a lot in common between them. Shah Hussain was a great scholar. He could have chosen to write in Farsi or in Arabic, but he chose to write in the language of the people, Punjabi. And because his poetry is in fact a dialogue with people. It's a dialogue. He is talking with people about life. And as I said already, the human condition he talks about is the finitude. Finitude, samajhte na, aadhi aur ant hai. Ek span hai. Ek given span hai. Ek ant to aana hi hai. अंत तो आना ही है, एक फिनिच्यूड है, और उस फिनिच्यूड में कितना इंटरेग्नम है इसकी अनसर्टेनिटी है, कल किसने देखा है, यू सी दैट अनसर्टेनिटी, एंड द एंटायर ह्यूमन ड्रामा वी प्ले आउट इन दीज टू पैरामीटर्स ऑफ लिमिटेड टाइम एंड स्पेस विद ग्रेट अनसर्टेनिटी. With great uncertainty. And the very fact of being human is to be one who suffers. The very fact of having human life is the fact of suffering. I already quoted Buddha. In fact, the greatest poetry of the world in any language is the poetry of sorrow. Karuna rasa pradhana. All great art is about
about this fact of human life. And he is a poet philosopher. You know, in our Indian literary theory, the poets are classified. Well, there are some who are versifiers, rhymesters. There are some who are poets, purely poets. There are some who are philosopher poets, and there are some who are poet philosophers. You see, for example, Adi Shankaracharya, when he writes Bhaj Govindam, he is a philosopher poet. He is basically a philosopher, and his poetry is an expression of his philosophy. It's a well-constructed philosophy, as we all know, Advaita. And he, apart from his poetry, he has a lot of writing, you know, tikas, commentaries on principal Upanishads, commentary on Brahma Sutra, etc. So we call him a philosopher poet. But we also have another poet, Bhartrihari. Bhartrihari, 5th century. He is also a philosopher. He is a philosopher of language. He composed his famous Vakyapadiyam. It's a three books in Vakyapadiya. The first one is Brahmakanda, which is about the philosophy of language. The second book is about the sentence. And the third book is about words and particles, grammatical particles. It is an unequaled book of philosophy of language, unequaled. There is no second book in the world which can match this. But Bhartrihari is also a poet. You know, he was also, some people say, he was also a Nath yogi, you know, in the Nath parampara. And he was a yogi, but not really a yogi. He was a split man, you know, like most of us, fragmented between the other world and this world. And he is a poet. He composed what is called Shatakatrayi. The name is Shatakatrayi. 3 sets of 100 poems each. The 3 sets are Shringar, Niti, Vairagya. If we reflect on this, Shringara, all that is beautiful, all that is lovable, love, everything that we desire. And Niti is policy, common sense, good policy. You see, any person can want anything, but he will decide what he should actually take and what he should not take. There is a niti, as Nachiketa is told by Yamaraja in Kathopanishad, that at every point of time, we are faced with a choice, what we want to do and what we should do. So that is niti, want to do, should do. And niti, you know, sort of, this in fact, Shringar or niti, this conflict, the conflict between your desires, your instinctive wants, wish, and what is permitted by the samaj, society, the family, the children, lawmaker, the mullah, the qazi, the pandit, what is allowed by that, this tussle between likhat, likha hua hai, or तांग पंजाबी में एक शब्द है तांग होता है जैसे बहुत गर्मी लग रही है और एक बहुत बढ़िया मीठी लस्सी की दुकान के सामने आप खड़े हो
और आपको एक तांग लगती है कि लस्सी पी जाए, दैट ग्रेट डिजायर. सो द कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन लिखत एंड तांग, ये लाइफ का बड़ा बेसिक कॉन्फ्लिक्ट है. एंड दैट कॉन्फ्लिक्ट अवर शाह हुसैन यू नो ट्रीट्स एट ग्रेट लेंथ. Great length. The conflict, you can rephrase it, it's conflict between the social laws and the individual free will. It's a conflict between what is expected of you and what you want to do. Samajh rahe na aap? Bada basic, you know, basic. I mean, I am an old man enough to tell you that every man will fall in love with a beautiful woman. But the Niti will tell him the boundary, what we call the civilized man and a cultured man, you see. So there is a likhat, ek likhat hai, aur ek tang hai, ek wish hai. And you know, Shah Hussain, I will come to that. Shah Hussain captures this in some of the kafis he writes about what was originally written by Damodar Das in 15th century, late 15th, maybe early 16th. Damodar Das was the poet who first wrote the Kissa of Heer Ranjha. Heer Ranjha ki kahani दामोदर दास ने लिखी सबसे पहले. और वो जो स्टोरी है, पंजाब है सीरीज ऑफ लव नैरेटिव्स. यू नो देर इज हीर रांझा, देर इज सोनी महिवाल, देर इज मिर्जा साहिबा, एंड ऑल द लव स्टोरीज एज दे शुड दे एंड इन ए ट्रेजेडी. एज माई great friend H.S. Gill used to say, if love ends in marriage, it becomes a burlesque. So love has to end in death. And with the Greeks also, there was a close relationship between love and death. Love and death. So, you know, he says, we'll come to that. So he is a great poet, as I said, the finitude. A great poet of the human condition, where the basic conflict I specified, what is that basic conflict? And he is, there is a, as a poet philosopher, he is dealing with three things. He is dealing with what I've already said, what is designed for you and what you want to do. That is one. Secondly, he is dealing with the relationship with what will help you to escape from the conflict between likhit and tang. Between what is written and what you want to do, what form that will take. And that, in the one Punjabi word which is very common in all Sufi poets, ishq, love. Love is what will, you know, help or what will really be generated by this conflict between the likhat and the tang, likhat and the tang. And that urge, that emotion, it will take so many forms and it will evolve. And it can go to, you know, I mean, ununderstandable and transcendental forms also. As I said in the Punjabi Kissas, you see, there is an understanding about this.
because this is the nature of human life, that, you know, the unfulfillment of what you want most is a fact of human life. And that is the something that Saint is dealing with. And thirdly, he deals with what is the Punjabi word, bichhoda, separation. Separation. So he deals with separation. In the Hitopadesha, which is a recension of Panchatantra, it is said, separation is the law of life. Is the law of life. There is a very beautiful story in the Hitopadesha of a great Pandit Kaundinya. Kaundinya was a great scholar of Mithila. And Kaundinya loses his son. And when he loses his son, he moans, he bewails. And then he is told, O Kaundinya, why do you mourn? For separation is the law of life. Separation is the law of life. And just as at the end of a long day, lights go off one by one, and the windows are shut one by one. In the same way, at the end of life, your senses go off one by one, everything goes off one by one, and it ends in a great silence, great silence. Our R.K. Narayan, in his novel, second Tiger novel, Tiger for Malguri or Tiger of Malguri, second novel. He has two novels, Tiger novels. He takes this theme from Hitopadesha. And in the autobiography of the tiger growing old, the earlier part of Tiger and the later part of Tiger. You say same way you have earlier part of Shah Hussain and you have later part of Shah Hussain. There is a watershed in the life of Shah Hussain also. In the earlier part, like the pioneer Sufi poet Baba Farid, you know, his life is one of nitya nema, niyama of discipline, of following the ordained rituals. Namaz padhna, masjid jana, puja karna, Rabb ko yaad karna. You know, his earlier life, his training, he was trained by Bahlol, Sheikh Bahlol in this. And nitya name se Quran padhna. And then at the age of 36, something happened to him. He was doing tapas. You see, look, Shah Hussain's grandfather was a Rajput. So there was something of the Indian gene, you know, in him. So he was doing tapas. He was standing in the river Ravi and reading Quran. While reading that, he reached an ayat which said that life basically is about khedana, about khelana. Life is basically a play. Khelana. Khelana, that is life. And he immediately came out of the river and he changed. He abandoned all the rituals. He abandoned nitnema and he became what is called in Punjabi a malanga. Malanga. He bore a red. It's very important. Baba Farid wore black clothes.
Kali. Because we human beings, we normally wear colored clothes. लड़कियों को भी काला पसंद होता है क्योंकि एक फेयर कंप्लेक्शन होता है तो सोचती हैं ज्यादा सुंदर लगती हैं, पर उनकी जो मदर इन लॉ होती है वो मना करती है कि काला रंग नहीं पहनना, है ना। तो काले को रंग नहीं माना जाता, सफेद को भी रंग नहीं माना जाता, है ना, रंग नहीं माना जाता। तो वी वेयर क्लोथ्स, एक टाइम होता है इन ह्यूमन लाइफ जब कोरा कपड़ा डाला जाता है, कोरा कपड़ा। कोरा वो है जिसे ना धोया गया है ना जिसे रंगा गया है। एट द बर्थ एंड एट द डेथ द ह्यूमन बीइंग इज कवर्ड विद ए कोरा कपड़ा, एंड इन बिटवीन रंगदारी होती है, रंगदारी, हाँ, रंगना और ये करना ये करना ये। और वो काला पहनते हैं, काला कपड़ा बाबा फरीद पहनते थे। मैंने पाकिस्तान के दो बड़े बहुत अच्छे स्कॉलर्स को सुना, डॉक्टर मुनीर एजाज और एक सरवत लेडी है डॉक्टर सरवत, बहुत अच्छा वो विद्वान है शाह हुसैन के, तो उनको भी हमने सुना, तो उनसे भी कुछ चीजें मिली, कुछ एक परसेप्शन साइट इनसाइट्स मिली, कुछ इनसाइट हमारी अपनी, जैसे हम तो इंडिजीनस है ना, हम अपनी परंपरा से देख रहे हैं इसको, भक्ति परंपरा से, भक्ति ट्रेडिशन से। और शाह हुसैन जो थे वो सूफी और भक्ति और अद्वैत, अद्वैत तीनों का उनमें है, तीनों की पुट है उनमें, कॉम्बिनेशन है। तो उन्होंने लाल कपड़े पहनने शुरू किए, रेड, लाल चोगा, इसलिए उनका एक नाम पड़ गया लाल हुसैन और मलंग बन गए। देखिए, आपने नियम छोड़ दिए, नाउ यू आर ए नियम टू योरसेल्फ, एंड ही बिकेम ए सिंगर एंड ए डांसर। दरवेश, एक शब्द चलता है पंजाब में, दरवेश, दरवेश बन गए, लाल कपड़े वाले दरवेश। दरवेश होता था एक साधु है जो इस वर्ल्डली लाइफ में पार्टिसिपेट नहीं करता, पर वो इस वर्ल्डली लाइफ को इतना समझता है कि लोगों को सिखाता है कि जीना कैसे है, जीना कैसे है। खुद नहीं वो जीता उस लाइफ में, पर उसको इतना समझता है, इसके बाहर रहता है, उसके नितनेम के भी बाहर रहता है और सिखाता है। तो शाह हुसैन का एक वाटरशेड था, लिटरली ए वाटरशेड, बिकॉज ही एक्चुअली वाज स्टैंडिंग इन द रिवर रावी, यू नो, लाहौर रावी के किनारे है, अमृतसर लाहौर के बीच में से रावी नदी बहती है, और मिथिकल रिवर्स हैं ये पंजाब के। अनफॉर्चुनेटली व्हाट वाज वंस सप्त सिंधु, लैंड ऑफ सेवन रिवर्स, इंडस से लेके सरस्वती तक, आजकल ढाई नदियों का देश रह गया है, है ना, सतलुज, ब्यास और आधी रावी, तो ढाई देश। पर कल्चरली सोशली, आप इफ यू सी पाकिस्तान टीवी चैनल्स, तो आपको अपने में और उनमें और हमारी सोच में, फॉरगेट दी मुल्लाज एंड दी काजीज, जो दोनों तरफ के मुल्ले और काजी हैं उनको छोड़ दीजिए, तो जो लोग हैं ना उनकी सोच, उनकी बातचीत, उनका ढंग एक जैसा ही है, एक जैसा ही है, कल्चरली वो एक जैसा है। तो यू वोंट माइंड माई ऑल्सो बिकमिंग ए लिटल, because I also come from Pakistan. You see, basically my family is from Pakistan, what is now Pakistan. These political boundaries are always changing, but the cultural and the geographic boundaries are intact. India ki cultural geographic boundaries are intact. The political boundaries are always, you know, changing and all that. Okay, now, so he became a Lal Darvesh, Lal Hussain.
ये बेगदर वे नाचना गाना और गाना अपना ही कंपोज किया हुआ गाना ओरल ट्रेडिशन में, इतना इतना उनका सिलसिला इज द उर्दू वर्ड फॉर संप्रदाय, उनका सिलसिला इतना बढ़ा कि कहते हैं कि लाखों की फॉलोइंग थी उनकी, लाखों की, इतना बड़ा कि अकबर हु वाज द किंग एट दैट टाइम, उसको पता चला कि वो एक कोई दरवेश है, वो नाचता रहता है और गाता रहता है और बोलता रहता है और लाखों लोग सब हर धर्म जाति के लोग, क्योंकि जब आप दरवेश बन गए वो फकीर बन गए हैं, फकीर बन गए वो, तो फिर आपकी जात नहीं है, सारियां जातियां ऊंचियां हैं, सब तो निमानी जाति फकीर, फकीर की जाति सबसे निमानी। और गुरु नानक कहते हैं वारे मौज फकीरां दी, ना हीरां दी ना पीरां दी, वारे मौज फकीरां दी, फकीरों की जो मौज है, कुछ नहीं लेना, कुछ नहीं चाहना, कुछ नहीं मांगना, जो अपने आप मिल जाता है उसी में, और बहुत मिलता है, बहुत मिलता है। एक एनेक्डोट, when my daughter got married in beginning, she told me के पापा मुझे तो अपने हस्बैंड से पैसे मांगने पड़ते हैं कई बार, फिर मैं अपने फादर इन लॉ से मांगती हूँ। तो मैंने कहा बेटा तू फकीर है मेरी तरह, और फकीरों जैसी मौज किसी की नहीं होती। अगर शुक्र कर कि अगर तूने कमाना पड़ता तो कितना मुश्किल होता, तुझे तो फकीरों की तरह वैसे ही मिल जाता है। तू अपने पापा से मांग ले, लखनऊ पापा से मांग ले, हस्बैंड से मांग ले, मदर इन लॉ से मांग ले, मम्मी से मांग ले, तो फकीरों की मौज तो बहुत जबरदस्त होती है। वारे मौज फकीरां दी, ना हीरां दी ना पीरां दी, तो वो फकीर बन गए। वो उसमें आऊंगा बाद में, क्योंकि फकीर में और पीर में एक अपोजिशन है। 36 से पहले वो पीर थे, बाबा फरीद की ट्रेडिशन में एक पीर थे, और 36 के बाद उस वाटरशेड के बाद फकीर बन गए। एंड सो दैट इज द थर्ड, इसी सेपरेशन के बाद ये उनका फीचर जो मैंने बताया कि ये, और उनकी हिज पोएट्री इज रिच विद वैल्यूज बेसिक। देखिए उनकी व्हाट इज हिज अंडरस्टैंडिंग ऑफ वर्ल्ड लाइफ, वर्ल्ड व्यू, कि लाइफ में देर इज एन इनेविटेबल सेपरेशन, ये दिखे इनेविटेबल सेपरेशन, ये सिर्फ डेथ से नहीं होती, बिछोड़ा जो होता है जब बेटी की शादी होती है और वो चली जाती है, वो भी कोई, इनफैक्ट इन शाह हुसैन's पोइट्री दैट इज द ग्रेटेस्ट एग्जाम्पल ऑफ सेपरेशन इन हिज पोइट्री, in his poetry it is the greatest example of separation. tenu supna thi si galiyan babul diyan, ek din aayega when the home and the street of your father will appear to you like a dream, you know, like a dream. And abhi the most remarkable thing about him I will say at the end, and you will be surprised why I am saying he is a unique poet in the world, amazing. So great values, that we will see what all those are there. See, above all he speaks in the voice of a woman. All his poetry, the protagonist, the speaker in the poetry is a girl. ladkiyon ki awaaz hai, ladki ki awaaz hai. He is a female voice, you know, and his whole poetry is about women. Why? Not explicitly. He is not writing about kabhi women. Aajkal rang, aajkal us waqt to the nahi ki aajkal baal kaun se rang mein color karti hain. Wo nahi baatein karta wo. Tab the nahi. Tab to reethe se baal dhote the, reethon se. और दही से बाल धोते थे,
और बाल बड़े अच्छे होते थे। आजकल केमिकल लगा के लड़कियां अपने बाल खराब कर लेती हैं। तो वो ही टॉक्स अबाउट दीज एसेंशियल ह्यूमन थीम्स विद विमेन प्रोटैगनिस्ट, बिकॉज विमेन इन हिज अंडरस्टैंडिंग आर द ग्रेटेस्ट कैरियर्स ऑफ सफरिंग। सबसे ज्यादा सफरिंग ह्यूमन लाइफ में वुमन को होती है, एज ए मदर, एज ए वाइफ, एज ए डॉटर, एज ए सिस्टर। सबसे ज्यादा दुख विमेन को ही होता है, ये उसकी अंडरस्टैंडिंग है। इसलिए ही टेक्स देम एज एग्जाम्पल्स ऑफ ह्यूमन लाइफ एंड ह्यूमन सफरिंग। इजंट ही यूनिक? दैट इज एंटायर पोएट्री, इन इज एंटायर पोएट्री इज अ गर्ल्स आर स्पीकिंग। You see, it's not a male voice at all. It's a female voice. Female voice. So, unko bahut kaha jata hai ki wo bagi Daneshwar the. He was a rebellious philosopher. Rebellious philosopher. Kai senses mein. So, let me dekhiye, thodi si baat aur kar lete hain. Ke maine kaha ke basically तो वो है ना लिखत और तांग है। एक कादर यार ने लिख दिया कि हीर की शादी खेड़ों के घर में होगी। वैसे बाय द वे मेरे एक दो दोस्त खेड़ा जात के थे, तो वो कहते थे यार वो हीर ने तो हमें बदनाम कर दिया है। वो कहती है कि गुरु गोविंद सिंह जी लिखते हैं, रांझे दा पाठ चंगा, रांझे दा थड़ा चंगा, थड़ा रांझे दा पाठ खेड़िया दा रहना। रांझे का तो जो थड़ा है ना, चाहे छत भी नहीं है, वो ज्यादा अच्छा है, पर वो खेड़ों का जो घर है वो तो भट्टी है मेरे लिए। तो खेड़े बेचारे बदनाम कर दिए हीर ने। तो खेड़ों के पाठ खेड़िया दा रहना, तो लिखत तो है कि तुम्हारी शादी होगी खेड़ों के यहां, पर प्यार हो जाता है रांझा से। है वो हीर सियाल, सियालकोट की, और सियाल कम्युनिटी सरदार नॉट ओनली इन द सिख सेंस, देवर जनरली ग्रेट वॉरियर्स एंड लीडर्स ऑफ मेन। सियाला दी कुड़ी और चरवाहे के साथ प्यार हो गया, ग्रेजियर ऑफ कैटल। प्रॉब्लम हो गई ना क्रिएट लिखित और तांग में है? और सारी जिंदगी इसी में निकल गई, और एंड इन ए ट्रेजेडी। वो अपनी मां को कहती है, ये भी देखिए, बिकॉज इट इज गर्ल्स पोएट्री, is the girl's voice, many coffees begin with माए नी माए, क्योंकि भगवान की जगह माँ होती है। या तो कहेंगे हे भगवान, या कहेंगे ओ माँ। जब कोई बच्चा सडनली डेंजर में जाता है तो वो बाप को आवाज नहीं देता, ना ही भगवान को आवाज देता है, मम्मी है ना, एकदम वो जो माँ जो होती है वो आती है। तो इसकी बिगनिंग मैनी काफी माए नी माए, तो नी माए मदर, मदर इज दी प्रोटेक्शन। तो वो माँ को कहती है कि कादर ने तो लिख दिया खेड़ियों के घर में जाना, अगर तू मोड़ सकती है तो मोड़। मां को कहती है अगर तू इसको बदल सकती है तो बदल। अगर जब ऐसी सिचुएशन में लड़कियां सिर्फ अपनी मां से ही बात कर सकती है, है ना, फादर तो थप्पड़ मार देगा, है ना, जो कहेगा तू साड़ी इज्जत ना इज्जत खराब कर रही है। पर प्रश्न ये है कि क्या मां वो लिखित को मोड़ सकती है? जो लिखा है, जो डेस्टिनी है, उसको बदल सकता है कोई? ये प्रश्न है उनके उसमें केंद्र में। तो
इसलिए जो उसके उसका जो जो एक्सपीरियंस है ना तांग का लव, वो जो लव का जो एक्सपीरियंस है, दैट एक्सपीरियंस इटसेल्फ इज द ओनली लिबरेटर फ्रॉम दिस कॉन्फ्लिक्ट, द ओनली लिबरेटर. दैट एक्सपीरियंस इज द ओनली लिबरेटर. अकॉर्डिंग टू शाह हुसैन, दिस इज द ओनली लिबरेटर. एंड वो है क्या? वॉट इज दैट लव? उर्दू में दैट सरबत, डॉक्टर सरबत बेगम मैडम बोल रही थी, फना होना, फना हो जाना, अपने आप, अपने को खत्म कर लेना, जो हमारी भाषा में शरणागति कहते हैं, टोटल सरेंडर, अपने को फना कर लेना, अपने को भुला देना, इरेजर ऑफ द सेल्फ, इरेजर ऑफ द सेल्फ. वो इरेजर जो है वही एक तरीका रह जाता है. और उस लेवल पे जाके वो जो आपका जो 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 लव है, जो वो जो इश्क है, वो इनडिस्टिंग्विशेबल फ्रॉम द लव फॉर गॉड, लव फॉर गॉड. अब मीरा, मीरा ने जब फेरे लिए तो कृष्ण का एक छोटा सा आइडल अपने साथ लेके फेरे लिए. और शादी के बाद रतन सिंह ने कहा कि भी हमारी शादी हो गई है, तो उसने कहा ना, मेरी आपसे नहीं हुई, फेरे मैंने आपसे नहीं लिए, फेरे तो मैंने इससे लिए, कृष्ण से, है ना, तो उससे, कृष्ण से फेरे लिए. तो जो वो जो लव था वो ट्रांसम्यूट हो गया इनटू लव. और मीरा की पोइट्री की जो वोकैबुलरी है वो ह्यूमन लव की वोकैबुलरी है, ह्यूमन लव की. सो व्हेन पोएट्स, पोएट्स ऑफ लव, व्हेन दे टॉक ऑफ गॉड, इट अपीयर्स दे आर टॉकिंग ऑफ देयर बिलवेड और लवर. एंड पोएट्स ऑफ लव पोएट्री, व्हेन दे टॉक ऑफ देयर लवर और बिलवेड, इट अपीयर्स दे आर टॉकिंग ऑफ गॉड, क्योंकि बिलवेड इज ए गॉडेस, लवर इज ए गॉड, उसका स्टेटस वही है. इन इन सूफी पोइट्री इटसेल्फ, एक आबिदा परवीन गाया करती थी, अब तो बड़ी उम्र की हो गई हैं, कि दंद तेरे मोतियां जे, तेरे रेशमी बाल कुंगराले, बिल्कुल बाल कृष्ण का रूप. यू नो, लवर की डिस्क्रिप्शन है और वो कृष्ण का रूप है. जैसे मीरा की पोइट्री में कृष्ण का जो वर्णन है वो एक बड़े हैंडसम, वो जो वृंदावन में है ना, बांके बिहारी, तो मीरा के जो कृष्ण है वो बांके बिहारी है, बांके बिहारी है. सो इसी तरह अकॉर्डिंग टू इन शाह हुसैन पोएट्री, दैट इश्क, दैट लव ट्रांसेंड्स इटसेल्फ बाय फना होना, सरेंडरिंग वन सेल्फ कंप्लीटली, कंप्लीट सरेंडर, शरणागति, शरणागति हो जाती है. तो चलिए थोड़ा वाइन टेस्टर की तरह थोड़ी उनकी कविता टेस्ट करते हैं. एंड सिंस इट इज इन पंजाबी, आई एम अवेयर दैट द ऑडियंस इज व्हाट द ऑडियंस इज, सो आई विल बी ट्रांसलेटिंग इट. आई विल मोस्ट प्रोबेबली बी, because you know speaking it in the language is important, kyunki jo uski jo rhythm hai, jo lay hai, wo to bhasha ki lay hai, parantu usko paraphrase karna hindi mein aur angrezi mein. I will try both, bahut kam pad payenge. As I said that finally fana hona, the notion. Now I mean, instead of reading poetry, I can give lecture, you know, on all his thought and all that. But, you know, to infer his ideas from his poetry is better, है ना? उसकी poetry से जो हमें आता है, वो थोड़ा ज्यादा आनंद आएगा. रब मेरा हाल दा महरम तू. God, you are the only caretaker of my condition, ध्यान रखने वाला,
you are the carer of my life. Mahram tu. Andar tu hai, bahar tu hai. You are inside me, you are outside me. Rom, rom vich tu. You are in every pore of my being. Tu hai tana, tu hai bana. You are the warp and you are the woof. Sab kuch mera tu. Sab kuch mera tu. Mera sab kuch tu hi hai. Tu hi hai. Kahe Hussain fakir ne mana. Kahe Hussain fakir ne mana. Main nahi sab tu. This is a very profound poem. You see, four lines, kafi. That you are the carer of my life. You are the carer. You are inside and outside me. You are the warp and woof. A warp and woof and the weaver ka image. Kabir bhi julaha tha. Shah Hussain bhi julahe ka hi kaam karta tha. Kyunki uska father bhi julaha tha. Weaver tha. Aur weaving jo hai. Weaving jo hai. Ye weaving of life's experience ke saath iski analogy hai. तो ताना बाना जिंदगी का ताना बाना वार्प एंड वूफ भी तू है सब कुछ मेरा तू नो दिस इज द लैंग्वेज विच ए लवर विल यूज फॉर बिलवेड एंड ए बिलवेड विल आल्सो यूज फॉर लवर्स है ना सब कुछ मेरा तू तू मेरा ताना तू मेरा बाना सब कुछ मेरा तू कैन आई मेंशन वन बुक ऑफ माइन व्हेन आई वाज ए बिरला फेलो As a Birla fellow, I had to write a book in an Indian language and I wrote a book in Hindi. Bharat ki katha parampara mein rati bhakti. Bharat ki katha parampara mein rati bhakti. Love toggled with the devotion. Love and devotion toggled in India's narrative tradition. Love or emotion ki toggling. So, This, you see this Rati Bhakti in these four lines. Mera Tana, Mera Bana Tu. Kahe Hussain Fakir. Now, Fakir is to be understood in opposition to Peer. Sabse Maadi Jaat Fakirani. Koi Jaat, Sab Jaat Uchiyan. Sab Uchiyan Jataan. Ab Uchiyan Jataan have become meaningless. Because he is a Fakir. And a Fakir is independent. The only one who has free will is the fakir. Fakir. Everybody else has some nitname, some name, something to observe, something to do that. Kahe Hussain fakir nimana. Nimana. Nimana is in opposition to man. Either you care for man, respect, or you care for Total submission of yourself. Erase yourself. You are nothing. Either you are very respectable or you are nothing. Main to kuch nahi hu. Main kuch nahi hu. Sab tu. Main kuch nahi hu. Sab tu. So this is one. Alright. I'll take you to a poem which is also very important from his philosophy also. Mind you, iski bhasha dekho kitni simple hai. Mark is language. डायरेक्ट लैंग्वेज अब सब कुछ मेरा तू ताना बाना डायलॉग है ना ये एड्रेस है ना टू समबडी नाउ दिस वन दिस इज अ वेरी ब्यूटिफुल पोएम दिस इज द सेकेंड पोएम एज फार एज आई एम कंसर्न विच आई फाइंड मोर मोस्ट ब्यूटिफुल नी सयो हियर इज अ गर्ल टेलिंग हर फ्रेंड्स नी सयो ਅਸੀਂ ਨੈਣਾ ਦੇ ਆਖੇ ਲੱਗੇ ਸਮਝ ਆਈ ਕੁਝ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਹੋ ਫਰੈਂਡਸ ਦ ਮਿਸਟੇਕ ਆਈ ਮੇਡ ਵਾਸ ਦੈਟ ਆਈ ਓਬੇਡ ਮਾਈ ਆਈਸ ਦੈਟ ਆਈ ਫੈਲ ਇਨ ਲਵ ਵਿਦ ਵਾਟ ਆਈ ਸੋ ਹੈ ਨਾ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਹੋ ਅਸੀਂ ਨੈਣਾ ਦੇ ਆਖੇ ਲੱਗੇ ਜਿੰਨਾ ਪਾਕ ਜਿੰਨਾ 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 ਪਾਕ ਨਿਗਾਹਾਂ ਹੋਈਆਂ ਸੋ ਕਹੀ ਨਾ ਜਾਂਦੇ ਠੱਗੇ ਦੇਖੋ
अब मैंने अपनी आंखों का कहना माना, हमें किस किस का कहना मानना पड़ता है? वॉइसेस कितने हैं हमारे पास? हमें भगवान का कहना, हमें बताते हैं पंडित लोग कि भाई गीता में ये लिखा है, इसमें ये लिखा है, उनका कहना मानना है ना। कुछ एक्टिविस्ट होते हैं, वो कहते हैं कि हमको तो ये करना है, आपको ये काम करना है, आप अगर पढ़े लिखे हो तो आप जागरण मिशन में जाइए और ये करिए, है ना, कहना मानना पड़ता है। या घर वाले कहते हैं तू फिजिक्स पढ़, मैथमेटिक्स पढ़, 15 लाख का पैकेज ले, वो भी कहना है, समाज का है, फैमिली का है। अगर आपके बच्चे हैं तो बोले पापा हर वक्त मूंगी दाल खिलाते हो, आज हमको चिकन तंदूरी खिलाओ, है ना, वो भी मानना पड़ता है। वो सब मानना है कि अपनी आंखें माननी है। Who are you going to obey? If you are not a fakir, you will have to obey other voices. But if you can become a fakir, and you can become a fakir, if you are a fakir, then you listen to your own voice only. Asi lagge. Now the next line, if your nigah, if your way of seeing is correct, paak, tab to aapko dhokha nahi hoga. Aur agar aapka dekhne ka dhang paak nahi hai, hai na, to dhokha hoga. Log pehchanenge ki aap dhokha kar rahe hain. There is a way of looking, ek way. कहते हैं ना, वो आजकल ये शब्द भी बड़ा यूज होता है ना, गेज, गेज है ना, एक गेज होती है। यू कैन जज कि ये व्यक्ति देख रहा है, किस लिए देख रहा है, क्या देख रहा है। आपके घर में आएगा तो ऐसे से देखेगा तो वो क्या देख रहा है। अगर जिसकी पाक निगाहें वो ना जानते ठगे, काले पट चढ़े चढ़े सफेदी, काले पट ना चढ़े सफेदी, काले कपड़े पे सफेद रंग नहीं चढ़ता, है ना, काले कपड़े पे सफेद रंग नहीं चढ़ता। काग ना बींदे बगे, कौए सफेद नहीं, बगले नहीं बन सकते कौए। शाह हुसैन, शाह हुसैन शहादत पायन, शाह हुसैन वो लोग शहादत पाते हैं। शहादत किनकी होती है? जो मरण मित्रा दे अगे, जो अपने फ्रेंड के मरने से पहले खुद मर जाए। क्या बात है, क्या बात है, अच्छा लगा कि नहीं है? ये दिस, सो दी आंखें इज नॉट जस्ट आंखें, इट इज दी होल वर्ल्ड व्यू। क्या है इसके पीछे? चलिए, आई विल टेक यू टू दैट पोएम, इट विल टेक अ लिटिल टाइम, सो आई विल, दिस पोएम आई हैव रेड इन मैनी प्लेसेस, एवरी टाइम आई रीड इट, इट्स ए, दिस पोएम इज समरी ऑफ ए ह्यूमन लाइफ, एंड नेचुरली इट इज समराइज थ्रू द लाइफ ऑफ ए गर्ल। पूरा पैटर्न, पैटर्न पैटर्न है उसका, और इसका जनरली काफियों का टाइटल नहीं होता, काफियों का अंतरा होता है, अंतरा, अंतरा होती है पहली लाइन, वो पहली लाइन में अर्थ है, और जो स्थाई होते हैं बाद में वो उसको फिर एक्सप्लेन करते हैं, ये काफी है। और क्योंकि ये गायकी थी, टिपिकल इंडियन ट्रेडिशन में पोइट्री इज सॉन्ग, पोइट्री इज मेंट टू बी संग। टैगोर की पोएम्स गाई जाती हैं, बोट्समैन गाते हैं, तुलसीदास के दोहे पनवाड़ी गाते हैं, है ना, इसी तरह ये दरवेश जो थे इनकी काफियां भी लोग गाते हैं। ये पढ़ने की चीजें नहीं है, ये गाने की है। वाई? क्योंकि जो ज्ञान है, नॉलेज, जो जब आप उसको गाने में बांधते हो तो उसको, उसको अक्षरों में बांधते हो, कुछ कुछ शब्दों में वह आप अपनी बात कहते हो,
तो वो फिर वो आपके दिमाग में बैठती है, आपको गाना ज्यादा जल्दी याद होता है बजाय प्रोज पैसेज के, गाना नहीं याद होता है। सो ब्यूटिफुल लाइन्स ऑफ पोइट्री है, वहां कौन है तेरा है? मुसाफिर जाएगा कहाँ, ये बड़ी आसानी से याद हो जाता है, है? Why are you going there? Why are you going there? Why should you go there? Do you think there is somebody sitting there? ये कर लो याद आप, हर बार हेरा फेरी हो जाएगी। पर वहां जो SD बर्मन का गाया हुआ है, वहां कौन है तेरा मुसाफिर जाएगा कहां, उसने भुला दिया तू भी भुला दे, बड़ा मुश्किल होता है। पर वो कहता है उसने भुला दिया तू भी भुला, अब पोएट्री याद हो गई ना, हमारे जैसे बुढ़े को भी याद हो जाती है। तो ये तो इसीलिए हमारे यहाँ ऋग्वेद भी मीटर में है, गुरु ग्रंथ साहब रागों में है, और ये पोएट्री भी रागों में है, हर एक के साथ राग लिखा हुआ है, किस राग में गाना है। आज टाइम नहीं है, अगली बार मैं आपको एक पाकिस्तानी सिंगर से इसकी एक पोएम गा के सुनवाऊंगा। कुम चरखिया कुम तेरी कत्तन वाली जीवे, लड़िया वाटन वाली जीवे। बहुत ब्यूटीफुल है, तो वो थर्ड पोएम, फोर्थ पोएम है, बड़ी ब्यूटीफुल है, वो छोड़ देंगे अगले के लिए। सो लेट मी स्टार्ट। दिस पोएम इज अबाउट द मैरिज ऑफ ए गर्ल एंड हाउ द रैपर, शोल्डर रैपर जो बनाया जाता है लड़कियों के लिए, शोल्डर रैपर जिसको सालू कहते हैं, शॉल कहते हैं या सालू कहते हैं पंजाबी में, सालू, कि जब लड़कियों की शादी होती थी तो उसके घर की उसकी बुआ, उसकी मासियां, चाचियां, भाभियां सब मिलके उसका शोल्डर रैप तैयार करती थी, उसको कढ़ाई बुनाई करती थी बड़े प्यार से। और वो जो सालू वो था, इट वॉज द आइकन ऑफ हर मैरिज, आइकन ऑफ हैप्पीनेस, आइकन ऑफ हैप्पीनेस, सिंबल ऑफ हैप्पीनेस। तो दिस पोएम, इसकी जो अंतरा है, सालू सहज हंडायला नी, सालू सहज हंडायला नी, ये सालू सहज, सहज बड़ा इंपॉर्टेंट शब्द है, सहज भाव से करना, सहज भाव से, कि सालू को सहज भाव से, मतलब इसको आराम से इसको रखना, सहज भाव से रखना है? ये नहीं कि नया नया आया है तो सोए हुए भी पहन लिया, जागते हुए भी पहन लिया, घर में भी पहन लिया, बाहर भी पहन लिया, उसको वैल्यू ना किया, उसको वैल्यू करना है और सहज भाव से इसको हंडाना है। सालू सहज हंडालेनी, सालू सहज हंडालेनी, तू सालू सहज हंडालेनी, देव अंतरा है इसका। उसके बाद सालू मेरा कीमती, नाउ शी सेइंग, फर्स्ट अंतरा तो है, उसको कह रही है, उसको कह रही है उसकी मौसियां चाचियां, सालू सहज हंडालेनी, ले बेटा संभाल के रखना, है ना, संभाल के रखना। जब भी अभी भी होता है, हम देखते हैं शादियों में, ये तेरी नानी ने मुझे दिया था, ये मैं तुम्हें दे रही हूं, इसको संभाल के रखना। Am I right? Girls, ladies will appreciate these things. They know these things much better. तो वो संभाल के रखना। Now she speaks. सालू मेरा कीमती, very valuable. कोई देखन आईया त्रीमती, some ladies had come to see me. त्रीमती पारखी, discriminating ladies had come to see me. देखने आते हैं ना लड़कियों को, पसंद करने आते हैं, तो कोई आई थी, some पारखी women, they had come to see me. गई सब सलाहे, गई, then you see, look, the beauty of this poem is with every line virtually there is a passage of time and one event is replaced by another. तो देखिए, सालू मेरा कीमती, कीमती, then next line, what does it say? कोई देखन आईया त्रीमती, she has moved into the past, है? आई थी देखने। next, गई सब सलाहे, सबकी सहमति से मैं गई, मेरी शादी हुई, everybody agreed, गई सब सलाहे,
नाउ नेक्स्ट पैरा, जब पैरा बदलता है तो ज्यादा टाइम बदलता है, टाइम निकलता है, ज्यादा टाइम निकलता है। सालू पाया टंगने, ग्वांडन आई मंगने। सो शादी के बाद कुछ समय बीत गया है, जैसे नई नई शादी होती है तो लड़कियां चूड़ा वगैरह कई दिन पहने रहती हैं, है ना, कई दिन, फिर उसके बाद वो उतार देती है, समय बीतता है, बीच में सास से भी एक दो लड़ाइयां हो जाती हैं, है ना, झगड़े हो जाते हैं, तो वो थोड़ा टाइम पास हो जाता है, वो भी जरूरी होता है, वैसे कोई बुरी बात नहीं होती। तो सो टाइम पास हो गया, वो सालू जो सहज हंडाना है वो सालू पाया टंगने, उसको अब टांग दिया। शुरू शुरू में तो पहने रहती होगी, कोई भी घर में मिलने आता था तो वो पहन लेती थी, पर अब ने उसको टांग दिया। सालू पाया टंगने, गवांडन आई मंगने। गवांडन दी नेबरिंग, द नेबरिंग वुमन एक दिन आई के बहन जी मैं बाजार जाना है, मैं जरा ये ले जाऊं, शाल तो लेके जाना होता है ऊपर, एक उत्तरीयम कहते हैं संस्कृत में इसे, उत्तरीयम ऊपर वाला कपड़ा, तो लेडीज वो पहन के जाती हैं। गवांडन आई मंगने, दित्ता कहीं ना जाए, दित्ता नहीं जाता, आई एम नॉट एबल टू गिव, ओके, दित्ता कहीं ना जाए। नाउ सालू तुर कश्मीर दा, कपड़ा पश्मीना कश्मीर से आया, उसका कपड़ा पश्मीना कश्मीर से आया। सालू तुर कश्मीर दा, कोई आया बर्फा चीरदा, मामा, कोई मामा उसका कश्मीर से वो पश्मीना लेके आया होगा कि बेटी की शादी है, सालू बनवाना है। रिचुअल्स, दीज आर वेरी ब्यूटीफुल रिचुअल्स। कोई आया बर्फा चीरदा, देन अगेन दी पैरा चेंजेस एंड जाना करके राय, अब अपना रास्ता बना के जाना है, अब मुझे अपना रास्ता बना के जाना है। उस वक्त कोई बर्फा चीर के रास्ता बना के आया, अब मुझे अपना रास्ता बनाना है। सालू टांग दिया है, दिया नहीं जा रहा है, याद आया कि कहां से आया था, बट नाउ आई हैव टू मेक माय ओन पाथ। सालू तुर गुजरात दा, धागे जो होते थे ना, धागे, सिल्कन धागे गुजरात से आते थे, तो धागे गुजरात से आए। साधु तुर गुजरात दा, एंड देन सी द शिफ्ट, सडन शिफ्ट, कोई मैं पाओ पहली रात दा, एंड माई फियर ऑफ द फर्स्ट नाइट, सी, एंड देन किते टांग बिहाए, कई ढंग बीते, कई तरीके हुए, कई ढंग बीत गए, समय बीता। सालू तुर मुल्तान दा, कोई रब दिला दिया जानदा। मुल्तान से कारीगरी आई, कुछ कारीगर आए, उन्होंने कढ़ाई बुनाई की, जैसे आजकल जाते हैं ना बाजार में, बॉर्डर कढ़वाने जाते हैं, तो मुल्तान में करवाया। बट देन मुल्तान दा, कोई रब दिला दिया जानदा, भगवान ही अब जानता है दिल की बातें। सी हाउ मच इज पास्ट, कहां वो सालू सहज हंडाना, टंगने पाना, दिया नहीं जा रहा, कपड़ा कौन लाया था, धागे कौन लाया था, किसने मुल्तान से कढ़ाई कराई थी, अब क्या बीत रही है दिल में, ये को भगवान ही जानता है, कोई रब दिला दिया जानदा। सुत्ती, अगला पैरा बदल गया, एंड वेरी सैड, सुत्ती सहो गल लगाए, अब तो मैं इसको ही गले लगा के सोती हूं, सालू को, द हस्बैंड इज नो मोर। सुत्ती सहो गल लगाए,
इसी को गले लगा के सोती हूँ। सालू मेरा आलदा आलदा बहुत ऊपर का कोई महरम नहीं हालदा। अब मेरे हाल को देखने वाला कोई नहीं, कोई नहीं। कहाँ वो मौसियां चाचियां मामे बनाने वाले थे, अब कोई महरम नहीं हालदा। किस पे आखा जाए, किसको जाके कहूं। लड़कियां जब उनपे कुछ ऐसी बातें दुख कुछ होता है, कष्ट होता है, छोटा भी ससुराल में या कहीं भी, तो वो अपने माँ बाप को नहीं बताती है, क्योंकि वो सोचती है कि इनको दुख नहीं देना। और ये इस कारण बहुत ज्यादा सफर करती हैं लड़कियां। तो वो इस कल्चरल फैक्ट को शाह हुसैन पकड़ता है इसमें, ये किसको जाके बताऊं, किस पे आंखा जाए। फिर पैरा बदल गया एंड वेरी सैड। जिसको गले लगा के सोती रही, ऐसे सर्कमस्टांसेस बदले कि अब उस सालू से वो पोछा लगा रही है घर में। क्या हो गया होगा, हस्बैंड तो नहीं रहा था और हाल ऐसा हो गया था, अब उस घर में उसी घर में रह रही है जहां वो आई थी, अब वहां पोछा लगा रही है। और पोछा किससे लगा रही है, उस सालू सहज हंडालैनी, उसी सालू को, सालू से पोछा लग रहा है। कोई थीसी रब दा लोड़िया, सालू सालू पोछन जोड़िया, सालू को पोछने के पोछे के साथ जोड़ दिया, पोछे के साथ, पोछे भी घिस जाते हैं ना, तो उसके साथ जोड़ दिया। लसालू पोछे जोड़िया, कोई थीसी रब दा लोड़िया, वो था, आपका हस्बैंड याद आ रहा है, वो था, भगवान को उसकी जरूरत थी, चला गया। होर न कीता जाए, I cannot have another, is gone. सबे सालू वालियां, very beautiful lines. ये जो pattern अभी तक life का बनाया है, life का, अब वो लड़की तो एक लेडी हो चुकी है ना, उम्र में बड़ी हो चुकी है, तो ये जो पैटर्न बनाया है उसके लिए अब ये कहते हैं, सभे सालू वालियां, ऑल दी गर्ल्स जो इस तरह सालू, जिनको जो पहनती हैं रैपर, कोई एक बिरखे दिया डालियां, दे आर ऑल ब्रांचेस ऑफ द सेम ट्री, they all have the same suffering and the same joy, they are branches of the same tree. tere tool na kaaye, sirf tumhara hi nahi hai, apne aap ko samjha rahi hai, sab usi birkhe ki daliyan hain. tere tool na kaaye ke tahe ture hi ye tool pada hai, tere tool na kaaye. agla line suniye aur kya kehte hain, experience kariye. सालू दा रंग जावना, ऑल कलर्स हैव टू फेड. क्यों राहुल जी, ऑल कलर्स हैव टू फेड. सालू दा रंग जावना, कोई फेर ना इस जग आवना. सालू दा रंग जावना, कोई फेर ना इस जग आवना. सालू का रंग तो जाएगा, रंग तो जाएंगे और जाके कोई आएगा नहीं. एक हरिद्वार में जब हम जाया करते थे तो एक सरदार जी ने, गौ घाट के पास ढाबा था, वैष्णव ढाबा, बड़े प्यार से खिलाते थे, बुजुर्ग थे और खुद ही पकाते थे. और शाम को जब लोग स्नान करके आते थे, खाने का टाइम होता, तो अपने अपनी दुकान की लकड़ी के तख्ते पे खड़े होके कहते, आओ जी आओ, खाना भी तैयार है, असी भी तैयार हैं, हम भी तैयार हैं, खाना भी तैयार है. तो काफी लोग कहते थे, सरदार जी बस जाके आए, तो वो कहते थे, जाके भी कोई आया है, हैं? जाके भी कोई आया है, यही लाइन है वो. कोई कोई फेर ना इस जग आवना, कोई फेर ना इस जग आवना. चले सब गए, घूम घुमाए, सब घूम घुमा के चले गए. ये जिंदगी खेल है,
खेडना, और ये खेल है, घूम घुमा के चले गए बस, ये भी खेल है सारा। ये सारा जो है सालू वाला भी, ये भी खेल है, और काम के घूम घुमाए। सालू मेरा उन्हीं दा, ये मेरा सालू जो है उन्हीं का है, उन्हीं का। नौसी, नौसी दी ट्रांसेंडेंस, कंप्लीट सरेंडर होए और ना कीता जाए, शी सेज, और नहीं, और नहीं। पर ये सालू पूछे के साथ जुड़ गया है, पर सालू आल दा अभी भी, ये उन्हीं का है, उन्हीं का, किसका, किसका। और अगली लाइन सुनिए, शाह हुसैन कह रहा है, कोई शाम बिंद्रा बन सुनीदा, ये सालू जो है उस शाम बिंद्रा बन का, ही वॉज द गॉड ऑफ लव, है ना, इस एक शाम बिंद्रा बन सुनीदा। लुक एट दिस सिंक्रेटिज्म, लुक एट दिस सिंक्रेटिज्म ऑफ इंडियन कल्चर। वी कीप टॉकिंग अबाउट, यू नो, अंग्रेजी में सेकुलरिज्म, फेकुलरिज्म, बकवास है ये, पढ़ो, ये पढ़ाओ लोगों को, हाउ पीपल हैव थॉट, हाउ पीपल लिव एंड थिंक। एक शाम बिंद्रा बन सुनीदा, जाना जाना बिखड़ राय, अब मुझे दूसरी रास्ते पे जाना है, समझ गए ना, अब मुझे दूसरे रास्ते पे जाना है, इस रास्ते पे, भक्ति के रास्ते पे, इस रास्ते पे जाना है। कहे हुसैन गदाइया, कंक्लूजन, कोई रात जंगला विच आई है, वो कह रही है कि अब ये रात मेरे लिए तो एक जंगल आ, जंगल में रात आ गई है, तो अब मेरे लिए ये जंगल है, अब जंगल है, तो मुझे दूसरे रास्ते पे जाना है। रात जंगल, एक कोई रात जंगल विच आई है, रब डाडा बेपरवाह, गॉड इज वेरी केयरलेस, डाडा बेपरवाह, रात जंगल में आई हो, मुझे दूसरे रास्ते जाना है। लेट मी कंक्लूड बाई टेलिंग यू अबाउट मीरा, दैट व्हेन मीरा टोल्ड हर हस्बैंड, मीरा वाज ए राठौर प्रिंसेस, हर हस्बैंड वाज ए सिसोदिया, दीज आर द टू टॉप क्लैंस ऑफ राजपूत्स, एंड शी मैरिड, एंड शी सेड दैट आई एम मैरिड टू कृष्णा, नॉट टू यू, ही एक्सेप्टेड इट। ये फेमिनिस्ट लोग नहीं पढ़ाते हैं लड़कियों को कि हमारी 16वीं शताब्दी में भी इतनी ब्रॉड थिंकिंग थी। ही एक्सेप्टेड इट, इसे ठीक है, तुम मेरी पत्नी हो, तुम इसी घर में रहो, शादी कंज्यूमेट नहीं करेंगे, और तुम यही रहो, तुम अपना भक्ति करो, भगवान की भक्ति करो, तुमने साधुओं को बुलाना है, करो जो मर्जी करो, यही रहो, पर मुझे परमिशन दो शादी एक और करने की, मुझे आगे वंश चलाना है। वो तो आजकल तो घटिया लोग भी कहते हैं वंश चलाना है, पता नहीं कौन सा बड़ा वंश है, पर उनका तो वंश था ना, सिसोदियों का, तो बप्पा रावल से शुरू हुआ था 736 में और अभी तक चल रहा है मेवाड़ का, तो वंश था, तो उसने कहा हाँ, एंड ही मैरिड। बट व्हेन रतन सिंह डाइड, हर हस्बैंड, देन हर देवर, ही वॉज वेरी सस्पिशियस, बिकॉज मीरा यूज टू गो इन टू अ ट्रांस एट नाइट, in our room, she would go into a trance, and in the trance, she will have a split personality. She will talk to Krishna, and in a male voice, Krishna would talk to him. She was herself in male voice, and the Devar thought ki iske koi raat ko aadmi iske kamre mein aata hai. And one day he broke the door, entered with his sword and other men, and he found that she was all lost in trance, trance mein thi. And then he, of course, withdrew. Then Meera wrote to Tulsi, ke ab main kya karun? To usne kaha, Tulsi ne likha, ke jahan, jahan Ram ya Krishna ki ijjat nahi hoti hai, wahan nahi rehna hai. So she left. She walked from Udaipur, walked all the way to Vrindavan. Walked, उस समाने में, जाना बिखड़े राय, अब मुझे दूसरे रास्ते पे चलना है, है ना? ठीक है? Thank you. नमस्कार.
नहीं, दरवेश पंजाबी का एक शब्द यूज करा, पंजाबी का शब्द है दरवेश नहीं, ये या परशो फारसी अरेबिक शब्द है, है? परशो अरेबिक है। परशो अरेबिक, बिकॉज वो डांसिंग डरविशेज बोलते हैं ना, वो जो सूफी हाँ, घूमते डांसिंग रहते हैं, दरवेश, तो बिल्कुल हमने परशो वहां अरेबिक से लिया है या यहाँ से गया? लिया भी या नहीं है। देखिए, दिस फ्रॉम इनफैक्ट इवन फ्रॉम द टाइम ऑफ द मौर्यास, मौर्यास फ्रॉम दी ग्रीन हिल्स ऑफ म्यांमार राइट अप टू ईरान, ईरान एंड नॉर्थ में तुर्किस्तान, अजरबैजान वगैरह, कश्यप सागर तक, इट वॉज वन कल्चरल एंटिटी, एक ही कल्चरल एंटिटी थी। तो इसमें जैसे पंजाबी और हिंदी, अब हम कहेंगे ये पंजाबी ने हिंदी से लिया है कि हिंदी ने पंजाबी से, तो बात नहीं ना बनती। ये एक कम्युनिकेटिव जोन है, कम्युनिकेटिव जोन है, और वो शब्द इधर से उधर शब्द भी जाते हैं, जैसे साधु भी जाते हैं, ट्रेडर्स भी जाते हैं। ये बोरोइंग और इंटरपोलेशन और ये सारी जो है ना, ये वेस्टर्न लिंग्विस्टिक्स है, मैंने खूब पढ़ाई है। वी हैव टू डिस्टिंग्विश बिटवीन सूफीज्म एज ए फिलोसफी, सूफीज एज पोएट्स, एंड सूफी पोएट्स एज एज प्रोसिलिटाइजर्स, एज प्रोसिलिटाइजर्स, एंड इट इज एज प्रोसिलिटाइजर्स दैट देर वॉज देर इज ए रिएक्शन, एंड दैट इज वाई सूफीज सीज्ड टू बी वेरी पॉपुलर अमंग दी हिंदू मासेज, एंड वाई हिंदू मासेज शिफ्टेड फ्रॉम दी सूफी डेराज डेराज टू नाथ जोगियों के डेरे। गुरु गोरखनाथ इनफैक्ट ऑल्सो एस्टेब्लिश्ड डेराज एवरीवेयर राइट फ्रॉम अफगानिस्तान, नॉर्थ वेस्ट पंजाब, एवरीवेयर ही एस्टेब्लिश्ड डेराज ऑफ नाथ जोगीज, वेर एवर देर वर सूफी डेराज। इनफैक्ट आई वन ऑफ द पोएम्स ऑफ शाह हुसैन इज लाइक वन आई लाइक इज वेरी क्लोज टू कंपोजिशन ऑफ गुरु गोरखनाथ। नौ द्वार का गोरख ने बंगला गाया, गोरख ने बंगला गाया, 10 द्वार का बंगला, बीच पवन का खंभा, आता जाता कोई ना देखे यही एक अचंभा। वो इसमें शाह हुसैन में भी आता है, वैसा ही वैसा आता है। तो पॉइंट ये है कि एज पोएट्स एज फिलोसफी, ये सूफीज्म का ओरिजिन वैसे ईरान में है। ईरान में भी सूफीज्म का ओरिजिन इसलिए हुआ कि इरेनियंस इन स्पाइट ऑफ कन्वर्जन टू इस्लाम डिड नॉट फॉरगेट देयर जोरोस्त्रियन कल्चर। तो वो जो कल्चरल इंटरेक्शन था, उसमें एक थॉट स्ट्रीम ने जन्म लिया जिसने दी रिगर्स, द रिचुअल रिगरस रिचुअल्स और द रिगर ऑफ द रिचुअल्स ऑफ ए पर्टिकुलर मोड ऑफ रिलीजन वाज क्वेश्चन्ड एंड वाज रिप्लेस्ड बाय ए वाइडर ह्यूमनिस्टिक यू नो थिंकिंग। जैसे एक बेसिक जो बेसिक अपोजिशन इट इज टू ब्रेक, वो जो ये जो इसमें भी शाह हुसैन में भी क्या है कि एस्टेब्लिशमेंट जो है उसको खिलाफ जाना, नेम नेम को तोड़ के एक अपना ढंग अपनी आंख से देखना, लगे अखियां दे आखे अपनी बात पे लगे, वो जो ये जो बात जिसमें लगे ये कॉमन ह्यूमैनिटी शेयर करती है, जो नेम होता है वो सब शेयर नहीं करते। तो जो अपोजिशंस हैं वो ट्रांसेंड होती हैं। जो सूफिस्ट फिलॉसफी थी, रूमी वाज ए ग्रेट एग्जांपल ऑफ यू नो सूफिज्म, सूफिस्ट थॉट, उसमें भेद नहीं होता था। जस्ट एज इन अवर हिंदू थॉट ऑल्सो भेद नहीं है, भेद से अभेद है, नॉन डिफरेंस, वहां भी नॉन डिफरेंस है। तो सूफिज्म के जो कैरेक्टरिस्टिक में जात पात का भेद नहीं है, धर्म का भेद नहीं है, ऊंच नीच का भेद नहीं है, अब फकीर न माना मल के आप मान और निमान में भेद नहीं है, क्या बड़े
ऊंची अटारी वाले मकान में रहते हो कि आप एक झोपड़ी में रहते हो, वो मैटर नहीं करता है, भेद नहीं है, वो भेद नहीं, तो भेद के ऊपर है ये। तो इसलिए ये तो थॉट है। और कुछ पोएट्स, अब जैसे शाह हुसैन है, शाह हुसैन डिड नॉट बिकम ए प्रोसेलिटाइजर, ही इज नॉट, एंड ही इज वेरी सिंक्रेटिक। एक जगह कहता है जे राम नाम दे बाजों, अगर राम नाम नहीं लिया केड़ी हज हो गई बंदे, अगर राम का नाम नहीं लिया तो हज कैसे हो गई फिर। अब इतना इतना मतलब के ओपन, एंड इस येट अकबर यू नो ही सेंट बहर खान को उसने जॉब दी कि ये जहां ये चलता फिरता रहता है, गाता रहता है, इसके पीछे लोग चलते हैं, तू भी चला कर, जो जो बोलता है लिख। लिखने को लगाया कि भाई ये क्या बोलता है, एंड वो सब नोट किया सब कुछ। बट अकबर बिकेम ए डिवोटी ऑफ शाह हुसैन, यू सी। और शाह हुसैन का जो मेला लगता है, द मेला उसे कह चिरागा, मेला चिरागा लाहौर के बाहर लगता था, और अब तो कम है। इनफैक्ट ये हिंदुस्तान पाकिस्तान बनने के बाद शाह हुसैन की पॉपुलैरिटी पाकिस्तान में कम हो गई। बट स्ट्रॉन्ग एक दोबारा रिवाइवल इंडिया में डॉक्टर मोहन सिंह दीवाना, डॉक्टर जीत सिंह सिब्बल शीतल, बड़े ग्रेट स्कॉलर हुए हैं, प्रेम प्रकाश सिंह जी, जिन्होंने बहुत काम किया है, एंड ऑफ कोर्स कपिल कपूर हु इज एन एडमायरर ऑफ शाह हुसैन। आई डू माय जॉब, आई स्प्रेड हिज वॉइस, इजंट इट। आई हैव नॉट रिटन ए बुक ऑन हिम, बट आई हैव टॉक्ड अबाउट हिम, आई टॉक्ड अबाउट हिम इन पंजाब, आई टॉक्ड अबाउट हिम इन बॉम्बे, आई टॉक्ड अबाउट इन वेरियस प्लेसेस, एंड आई एम श्योर इफ आई कीप टॉकिंग फॉर 5 years, ही विल बिगिन टू फिगर इन यूनिवर्सिटी सिलेबसेस, यू सी। तो ये एज ए पोएट, एज ए प्रोसेलिटाइजर, बाबा फरीद ने प्रोसेलिटाइजेशन बहुत किया, बट आयरॉनिकली बाबा फरीद की जो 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 दोहे हैं, बाबा फरीद दोहे लिखता है, शाह हुसैन ने भी दोहे लिखे हैं, इन्होंने भी दोहे, इनका एक दोहा बहुत जबरदस्त है कि जिधर देखो वहां कपट ही कपट है, यू नो। पर बाबा फरीद दोहे लिखता था, इनमें इन ये दोहे हैं थोड़े, इनकी काफियां हैं, ही इज द इन्वेंटर ऑफ काफी, जिसमें अंतरा है और वो है स्थाई है, तो रागों से सेट है। तो इनका इन्होंने मतलब इसके इनके इनके फरीद ने डेरे में प्रोसिलिटाइजेशन किया, पर फरीद की बानी गुरु ग्रंथ साहब में है, बहुत है, शाह हुसैन की नहीं है। शाह हुसैन और उस वक्त दो एक और पोएट थे, एक गंगू और एक और नाथ, वो भी इसी तरह के थे, जिस तरह ये राम नाम कहते हैं वो कहते थे अल्लाह बाजो केड़ी केड़ा तीर्थ हो गया बंदे हैं। तो ये जो वॉइसिस थे, ये लोग कहते हैं कि गए थे गुरु अर्जुन अंगद जी जो लिख रहे थे, तो उनके पक्के इनके या वो ये तो ऐसी किंवदंती है, गए तो नहीं होंगे, मतलब कुछ लोगों ने कहा होगा इनकी बानी नहीं रखी, क्योंकि गुरु ग्रंथ साहब में उन संतों की बानी है जो गृहस्थ भी थे, ताकि जो साधुपन है संतगिरी, उसको आप गृहस्थ की अपोजिशन में ना माने। यू कैन बी ए गुड मैन इवन इफ यू आर मैरिड, है ना, तो वो पॉसिबिलिटी रहनी चाहिए हमेशा। तो इसलिए ये इसमें आया कि उनका नहीं है। एनीथिंग एल्स आप बताइए, हैव आई गिवन योर आंसर। तो माई मदर यूज टू से कि इन्होंने बहुत नुकसान किया था हिंदुओं का, प्रोसिलाइटाइजेशन सबसे ज्यादा सूफियों ने किया था, राजाओं ने इतना नहीं किया था, पर इसलिए आज भी देर इज ए कोर्ट स्मॉल बैंड फॉलोअर जो सूफी गायकी करते हैं, खूब करते हैं, मदन मोहन सिंह है जो वो गाता है, वो खुद ही अब दरवेश लगता है देखने में, तो यू सी पीपल, बट देन आई एम एन एडमायरर ऑफ पोइट्री,
I am admirer of Fareed also as poet. Hanji. I have a similar feeling like Rahul. Now, I am not a very poetic person. I am more kind of straightforward. But in the 70s, when I was at university in Germany, Sufism was very much fashionable. Even professors became Sufis. But as far as I know, they all became also Muslims. So I have this problem with Shah Hussein also. I mean, he may have been still steeped in his earlier tradition. It was not yet so long, the tradition at that time, that he had become a Muslim. His family had become Muslim. But if he had this great devotion, wouldn't he have spoken up against this very, very narrow view of Islam? In fact, his shift at the age of 36, the watershed that I call, when he rejected the establishment, he never went to masjid. He never went to a mosque. You mentioned this, but being very clear about it, that he cannot accept that Hindus are people of inferior people. No, he never did. He never said. No, I mean, but he would have known that Islam would see it like this. You see, I don't think he went into that dialectics at all, because all his poetry, as I said, for example, the example given of Sham, Vrindavan, yeah, three places he mentions Rama, he mentions Hari at one place, Hari, and he's equal. I mean, I think he has transcended, he has gone beyond the rituals of even Hinduism. He's a malanga. Malanga means, you know, totally without any niyam. He has his own niyam, and his own beyond everything. He's not even performing Hindu ritual. He's not performing any. It's a big thing for a Muslim never to go to mosque, not to read namaz, not to talk of Quran, not to read Quran, not to quote any ayat from Quran in all his work. So I think more greater rejection nahi hai, is a transcendence. But Allah he uses, but mostly he uses the word Rab. And in Punjabi, even today, Punjab mein, people don't say Bhagwan. Punjab mein, we say Rab. Rab di marzi. Rab di marzi. He uses that word, common word. And therefore, I think, I'm not saying that because he was a convert, his grandfather converted, so there is something, he's a Hindu. I'm not calling him a Hindu at all. I'm saying that the gene somewhere, it was perhaps possible for him to wed the two systems. After all, this philosophy of love, you know, of total surrender, the paradigm narrative is Radha Krishna. Radha Krishna is the paradigm narrative of Hir Ranjha. Because in Radha Krishna, first it is Radha Krishna, then it becomes Radhe Krishna, genitive, Radha Ka Krishna. And finally, it is now Radhe, Radhe. Krishna is gone. Radhe. Krishna is called Radhe. On the other hand, in Hir Ranjha, Hir says, ke main Ranjan ki main Ranjha, menu Hir na aakhe koi. Well, I should not be called Hir at all. I am Ranjha. Such merging, you know, such merging. Apna erasure and to surrender. So the opposite of Radha Krishna, but the phenomena is the same. Phenomena is the same. So the paradigm story is Radha Krishna. In the book I mentioned, Rati Bhakti Bharat Ki Katha Parampara Mein, some interested people may like to read it. My wife says it is my best book, but I don't think so. All my books are best. What do you say, Tanya? Okay. I'm not many. I don't have many. But somehow I agree with your wife that
my impression is that many Indians, Hindu Indians, they feel it's maybe not now so much, but 10 years ago, 20 years ago, that Sufism is okay, but Hindu Bhajan is not okay. Or even Buddhism is okay, but Hindu Swami is not this, okay. This, Mariaji, this is a phenomena of English-educated Indians. Unfortunately. That Hinduism is not okay because the education has disaffiliated them, educated yeah. Indians. The 70-80% of Hindus living in villages, countryside, small places, driving rickshaw yeah, and yeah. all that, they are very much in the, they have everything here because the jnana, the knowledge, it has percolated through the katha pravachan parampara, through songs, through poems, and it is part of everyone's mind. But the educated Indians, and you know, Anand Kumara Swami said, educated Indians, and then he wrote a footnote. This is how the victims of Indian education are described, educated yeah. Indians. It is the yeah. English educated Indians who are alienated, disaffiliated. Yeah. They know nothing yeah. about themselves. So they think it is nothing. And it has become, even in Jane Austen's novel, Pride and Prejudice, you know, Jane says about Bennet, Lady Bennet, Jane says that she has the art of pleasing the other sex by undermining her own. So Hindus, educated Indians, have the art of presenting themselves as intellectuals by undermining their own religion. So every Hindu who studies in a missionary school, he learns to respect all religions except his own. Exactly. And why do you allow missionary schools? So, sab karenge, Allah, abhi Christmas bhi, ye bhi. और ये क्या होती है पटाखे क्या होते हैं होली क्या होती है इसमें दिवाली में रंग खराब होते हैं सो दे आर टॉट टू दे आर माय ओन ग्रैंडडॉटर स्टडीज इन बट देन शी इज डिफरेंट बिकॉज़ शी इज इन अ डिफरेंट एनवायरनमेंट शी वंस आस्क्ड मी व्हाई इन माय टेक्स्ट बुक आई एम टॉट अबाउट ऑल रिलीजंस बट आई एम नॉट टॉट अबाउट हिंदुइज्म व्हाई एम आई नॉट टॉट अबाउट हिंदुइज्म बट दैट्स अ ट्रेजेडी बट देन इट डजंट मैटर वी हैव टू क्वाइट अ फ्यू एंड We keep coming back, you know. We are cyclical. We keep coming back. Okay, धन्यवाद. Thank you. Thank you very much. नमस्ते सर. बहुत बहुत धन्यवाद. मैं I am born and brought up in Punjab. I read, write, speak Punjabi. Very good. But I never knew this word Nimana. You know, I've heard this in lot of songs. लेकिन मुझे कभी उसका मतलब नहीं पता था. वो आज मुझे समझ में आ गया. और उसी के चलते आपसे एक और अक्षर समझना है रब. ये रब का ओरिजिन क्या है मुझे एक तो आपसे ये समझना है क्योंकि हम हर चीज में जैसे आपने कहा कि रब ही बोलते हैं आने मतलब हमारी ग्रीटिंग में भी रब रखा आता है तो वो एक ये दूसरा मैंने बहुत सारे पंजाबी पोएट्स को तो नहीं पढ़ा है बट मैंने कबीर को बहुत अच्छे से स्टडी किया है और मुझे जब कबीर को आप स्टडी करते हैं तो उसमें आपको आपके सारे वेद वेदांत भक्ति सूत्रों का एक निचोड़ मिल जाता है. नारद भक्ति सूत्र पढ़ो उसका पूरा का पूरा निचोड़ आपको कबीर की पोएट्री में एक आम भाषा में मिलता है जो हमें आसानी से समझ आता है. नारद भक्ति सूत्र समझाने के लिए चार लोग चाहिए. लेकिन जब हम पॉपुलर नैरेटिव देखते हैं कबीर का तो वो सारा हिंदू मुस्लिम एक्सेस पे ही होता है एज इफ हिज एग्जिस्टेंस इज ऑन अ हिंदू मुस्लिम एक्सेस व्हाइल व्हेन यू रीड हिज वर्क्स द एक्चुअल वर्क्स नॉट द पॉपुलर साखीज दैट आर एट्रिब्यूटेड टू हिम बट हिज एक्चुअल पोएट्री तो उसमें तो पूरी की पूरी जो हमारी कुछ इंटरप्रेटर्स कहते हैं कि उनकी भी नाथ परंपरा से ही वो जुड़े थे तो कहीं ना कहीं ये जो पॉपुलर इंटरप्रिटेशन है जो बहुत ही सुपरफिशियल है वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर translators, the modern day translators of Kabir, if I read them, I feel like thrashing that book because book usko usne basics bhi nahi samjhaya Kabir. And I'm sure you know the person. So kahin na kahin jo ye hamare is dharti pe jo poets hue hain, ab wo unke genetically to wo yahi ke hain, baad mein kisi at some stage unhone agar apna dharm parivartan kar bhi liya, किसी भी कारण से तो उसकी इंटरप्रिटेशन में क्या वी आर बीइंग आर वी बीइंग नॉट फेयर टू देम दीज आर द टू क्वेश्चंस आई हैव. देखिए
ये जो मैंने अभी कहा, इंडिया इज टू नेशंस इन मेनी वेज, यू सी, हैज बीन. डिज़रेली हैड सेड अबाउट इंग्लैंड दैट इंग्लैंड इज टू नेशंस, रिच एंड पुअर. इंडिया इज टू नेशंस इन मेनी वेज, रिच एंड पुअर, रूरल अर्बन, इंग्लिश एजुकेटेड एंड नॉन इंग्लिश एजुकेटेड. एंड दिस डिविजन इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज 9 to 10% ऑफ पीपल, English educated people, they are disproportionately powerful, they govern, they are in education, they control education, they select everything, they are the syllabus makers, they are the teachers, they are the NCRTs, and they are the universities and all that. And they are in these two worlds. These are two worlds. In these two worlds, there is no dialogue. And these debates, ये हिंदू मुस्लिम डिबेट एंड दिस, और एक और डिवाइड है ये इसमें जो शायद आपको नहीं समझ में आएगा, वो है जो दिल्ली में रहते हैं और जो दिल्ली में नहीं रहते. हाँ नहीं है. इनफैक्ट आई यूज्ड टू से इंडिया सफर्स फ्रॉम टू विजन्स, दिल्ली विजन एंड टेलीविजन. जो वहां देख लिया वही सच है सारा. आप टेलीविजन देखिए, स्वाय मर्डर और स्वाय लड़ाई झगड़ा और कुछ नहीं है. न्यूज़पेपर देखिए पढ़ो वही है. बट देर इज अ वेरी पीसफुल इंडिया. यू गो 110 किलोमीटर आउट ऑफ दिल्ली, यू हैव अ वेरी पीसफुल इंडिया. मैं तो इस देश के गली गली में घूम के ही सीखा है मैंने जो कुछ सीखा है. मेरे को मैं आप इन वे कह सकते हो कि मैं यूनिवर्सिटी एजुकेशन से तो शायद अनपढ़ हूँ, लेकिन मैंने इस देश की गली गली में घूम के बहुत सीखा है. जो सीखा है वही सीखा है. लेकिन एक सबसे बड़ा डिवाइड जो मेरी अपनी लाइफ में है, इस देश के 10 स्टेट्स और 15 शहरों में रही हूँ, दिल्ली में है तो दिल्ली वालों को दिल्ली के बाहर कुछ नजर नहीं आता. नहीं आता है जी. नहीं जी. आता है. बिल्कुल. जब नॉर्थ ईस्ट वालों का काफी साल ये कंप्लेंट रहता था कि यू नो वी डोंट एग्जिस्ट बिकॉज ऑल पॉलिसीज आर प्लान्ड इन दिल्ली में. अगर स्कूल है जहाँ कंप्यूटर लगे हुए हैं तो सारे इंडिया में कंप्यूटर लगे हुए हैं, जबकि इंडिया के स्कूलों में ब्लैक बोर्ड भी नहीं होते ना, ब्लैक बोर्ड्स भी नहीं होते. दिस फॉल्टी प्लानिंग हैज बीन देयर. थिंग्स आर चेंजिंग नाउ अ लिटिल, थिंग्स आर चेंजिंग सिंस 1990s. वाजपेयी जी के जमाने से नॉर्थ ईस्ट की पॉलिसी बदली, लोगों को इंटीग्रेट करने की, जो आदिवासी लोगों को एंड ऑल दैट. अदरवाइज यू आर राइट, नैरो विजन एक पर, और एंड वी आर एज अ क्लास वी हैव अ वेरी नैरो विजन. हम लोग बड़े एक्सपर्ट हो सकते हैं लेकिन अगर आप दिल्ली में नहीं है तो आप कोई नहीं है. ये तो है. ठीक है जी. वो तो एनोनिमिटी, निमाना होना तो अच्छी बात है ना. फकीर निमाना. फकीर निमाना, फकीरी, ये तो बहुत बहुत इंटरेस्टिंग वर्ड्स हैं. एक पूरा लेक्चर हो सकता है फकीरी पे. फकीर तो बहुत बढ़िया. अगर पीरी और फकीरी और इसके बाद ये जो वो अपने को फकीर जो कहना और फकीर की तरह रहना, और गुरु नानक की कितनी बढ़िया वाणी है, ये मुरारी बापू गाया करते हैं अपने भाषणों में, वारे मौज फकीरां दी ना हीरां दी ना पीरां दी. और फिर उनकी गुदड़ी के, उसे कह तू अपना बिछोना रख ले संभाल के, मेरी तो ये जो गुदड़ी है ना फकीर की, जो ये डाल के चलता हूँ, इसी को नीचे बिछा लेता हूँ, इसी को ऊपर ले लेता हूँ. रब यहाँ का शब्द नहीं है जी. मतलब यहाँ वहां का तो कोई फर्क नहीं है, मतलब ये आया तब है. अच्छा, ये चला इसलिए है कि ये एक बड़ा छोटा एक सिलेबल का शब्द है रब, और हमारे यहाँ 5 शब्द हैं. भगवान है, परमात्मा है, ईश्वर है, ब्रह्म है, है ना. तो अब वो सारे दे आर नॉट सिनोनिम्स, तो इसलिए ये शब्द पॉपुलर है, लोक भाषा में यही चलता है रब. और पर ये है वहां, ये इसका ओरिजिन एटिमोलॉजी आई डोंट नो, बट यू हैव नाउ टोल्ड मी, आई विल फाइंड आउट. So I had a very simple question. I just wanted to know
that Madhulal Shausen was a very at a very heightened level of you can say enlightenment, or you can say information. And I do know, and you were suggesting this, you were saying this, that in the later years of his life, past post 36, he did bring the narrative of, you know, giving Ram, mentioning Ram and mentioning, you know, that there is no Hajj, there should be no Hajj without mentioning his name. But I mean, personally speaking, it's my own opinion. I'm just asking if you agree with it or not. Don't you think that at that level of, you know, information, he had a little more responsibility than just mentioning that, okay, Ram is someone that we should regard? I mean, didn't he have the responsibility to bring in more clarity in his poetry that, you know, you shouldn't step away from Islam because it's a cult? I mean, I don't understand why none of the poets, Punjabi or otherwise, that we speak of in a very high regard, and I don't have any, you know, everyone is entitled to their own discourse and opinion, but I'm just saying that all of these people, none of them had the wherewithal or maybe the foresight to say that this is something that you need to step out of, away from. Nobody said that this. So I'm just asking you for your comments on this. Ek toh pehle, is triggered by your wonderful syncretic name. Usi se, unko kisi ne pucha tha ke tu kaun hai? तो उनका जवाब था, ना मैं स्थिर ना मुसाफर, ना मैं स्थिर हूं एक ही जगह का, ना मैं मुसाफिर हूं, ना मैं मुसलमान ना काफिर, ना मैं मुसलमान ना काफिर. सी द अपोजिशन इज नॉट बिटवीन मुसलमान एंड हिंदू, मुसलमान एंड काफिर नॉन बिलीवर. ना मैं मुसलमान ना मैं काफिर, मैं वही हूं, मैं वही हां जो पहले सा. ना मैं स्थिर ना मुसाफिर, ना मुसलमान ना काफिर, मैं वही हां जो पहले सा. पहले सा का क्या मतलब है? आई मीन बिफोर आई बिकेम हियर आई वाज व्हाट आई एम ए ह्यूमन बीइंग, बोर्न एज ए ह्यूमन बीइंग, आई एम ओनली दैट, फिनिश. आई एम नथिंग, आई एम नॉट फिक्स्ड टू वन प्लेस टू वन थिंग. I am not constantly shifting also. I have reached a point where I know what I am and I am. Finish. And I don't think Radha ji ke he was dekhiye, wo is debate mein hai hi nahi. Wo Ram aur Krishna ko bhi religious terms mein mention nahi kar raha. Religious terms mein unhone mention nahi kiya. Unhone jaise Vrindavan ka Sham ka naam liya hai love ke concept context as a god of love. राधा कृष्ण की, राधा कृष्ण का जो पूरा था स्ट्रक्चर जो कि सोशली फॉरबिडन था, पर ट्रेडिशन ने इतना उसको ऑनर किया कि आप उनका अलग नाम लेते ही नहीं, नाम इकट्ठा लेते हैं. और उसलिए उन्होंने उनको उस सेंस में लिया. और राम का भी और हरि भी वो एक जो एक कॉमन लोगों के जो बिलीव्स हैं, ही इज टॉकिंग अबाउट द कॉमन पीपल, ही इज नॉट टॉकिंग रिलीजियसली एट ऑल. ये भी तुम ये करते हो, अभी मैं पढ़ूंगा जब पोएम, उसमें जहां वो आता है तो यू विल फाइंड के ये मतलब कोई फर्क नहीं पड़ता है. आप हज करते हो या आप राम का नाम लेते हो, राम लेते हो हज लेते हो, लोग कर रहे हैं बस. बट ही इज नॉट, आई डोंट थिंक वी शुड एक्सपेक्ट हिम because he is not propagating Islam. There is no need to expect him also to talk against Islam. It was not his job. He is a poet. He is malanga aadmi hai, wo to kuch tikta hi nahi. Do you know, wo sharab bhi peeta tha, wo nasha bhi karta tha log kehte hain. Aur jo uska mela lagta hai, us mele mein jaise Ujjain ka jo kal bhairav ka mandir hai na, wahan sharab chadti hai puja mein. Isi tarah inke jo chirag mela hota tha usme bhi ये किंवदंती है, ओरल ट्रेडिशन है कि उस मेले में भी शराब की बोतल चढ़ती थी. तो मलंग उसको कोई धर्म, उसने ही बिकेम एंटी एस्टेब्लिशमेंट, खत्म ऑल एस्टेब्लिशमेंट. सर, आई हैव बीन लकी टू बी देयर इन वन ऑफ हिज मेलास एज वेल, सो आई नो व्हाट इट्स ऑल अबाउट. बट आई मीन आई अंडरस्टैंड व्हाट यू आर सेइंग, बट आई स्टिल फील दैट यू नो ही वाज अ ह्यूज इन्फ्लुएंसर ऑफ हिज टाइम, एंड इवन टुडे ही इज
he remains a huge influencer in pockets even in Pakistan. So I mean, this is my personal opinion. धर्म को लेके कुछ बातें करते किसी के खिलाफ और किसी की फेवर में, तो मैं शायद इनको इतना नहीं पढ़ता जितना मैं पढ़ता रहा हूं। फिर मैं इतना पढ़ता ही नहीं, मैं तो पढ़ ही इसलिए रहा हूं कि ये बिल्कुल ह्यूमन लाइफ सेंटर्ड थिंकिंग है उनकी, उनके रिफ्लेक्शंस हैं और बेसिक जो कंडीशन है। एंड देन यू नो हिज मेकिंग गर्ल्स द प्रोटैगनिस्ट, ये बहुत बड़ी बात है, और उनको आइकन बना मतलब सिंबल बनाना, सफरिंग सारी सफरिंग को कम नहीं करना, एट द सेम टाइम स्ट्रेंथ। देयर इज अ वेरी ब्यूटीफुल पोएम, फिर मैं पढ़ूंगा। वो एक जगह लड़कियां इकट्ठी बोलती हैं कि तुम तो हो तख्त हजारे के जवान, तलवारें घुमाते हो, हम भी सियालों की लड़कियां हैं, हमारी भी आंखों की बर्छियां बड़ी तेज हैं, हमारी आईज की जो छुरियां है ना वो तुम्हारी तलवारों से कम नहीं है। देयर इज अ पोएम लाइक दैट, ब्यूटीफुल पोएम, यू नो इट्स ऑन द ह्यूमन लेवल, इट्स अ ह्यूमन लेवल। एंड इफ ही हैड टॉक्ड लेट अस से कि कुरान ना पढ़ो या आयत ना पढ़ो, या इफ ही हैड सेड के अरे राम नाम जपा करो, तो शायद मैं नहीं पढ़ता इतना, फिर मैं नहीं पढ़ता। ठीक है यार, बहुत हो गया, हवा आन दे, है ना, थोड़ी हम भी इतने being a very proud Hindu, but I am not a pro-establishment type. I also don't believe in rituals. My wife does. She is a Vaishnavite. उनको हमने काम दे रखा है सारा पूजा पाठ का, बाकी नियम तोड़ने का काम हमने अपने लिए रखा हुआ है कि एक एज और एक स्पेस आती है, स्टेज आती है लाइफ में जहां फिर आप पे नियम लागू नहीं होते। You reach a stage in evolution where then, you know, name, nickname do not really operate. For a wonderful talk. So, मैं भी एक Christian missionary school का एक product हूँ. तो मैंने तो मेरे घर पे सिर्फ दो ही किताब पढ़ी थी, एक कबीर सामग्री पढ़ी थी और एक काका हाथरसी की एक बुक पढ़ी थी। तो मैंने उसको ही पढ़ना शुरू किया। तो आप मेरे से एक रिक्वेस्ट है कि क्या आप कुछ बुक रिकमेंड कर सकते हैं जो जिसको पढ़ के हम इस व्यू में जा सकें। किसके लिए बुक, किस लिए पढ़नी है? सब पोएट्री व्यूज जैसे आपने बोले, ये पोएट्री पढ़ो, पोएम्स पढ़ो बजाय के अबाउट वाली, जो जैसे दोहे हैं जैसे कबीर जी की हैं, वो कबीर हैं, नहीं है। सारे हैं, इनको भी पढ़िए, इनको पढ़िए, आपको भारत की कई भाषाओं में बड़े अच्छे पोएट्स हैं, उनको भी पढ़िए, ट्रांसलेशन में आप मिलते हैं, अच्छी ट्रांसलेशंस नहीं है पर करनी चाहिए। हम तो कई साल से कोशिश कर रहे हैं कि इंडियन लैंग्वेजेस के पोएट्स एक दूसरी लैंग्वेजेस में अवेलेबल हो। इट इज़ नॉट डिफिकल्ट एट ऑल, क्योंकि वोकैबुलरी वही है, कॉमन है ना, एंड रीड देम। वैसे बाय द वे I am very, very avid student of the Bible also, because my 4 PhD students did their PhD on Bible with me, you know, and I prepared my own index of the Bible. In fact, I know more Bible than many Christians, most Christians. But then I have my own, I remain a proud Hindu, that's all. But I'm not against anybody. I am aware of, I openly talk of the deficiencies. I openly talk of the what is lacking and why things need to change, why certain systems. Our is a very eclectic system, you know. There is a right from beginning. There is not only plurality and pluralism, pluritheism. To bahut baad mein aati hai. There is a pluralism of the mind. We are not monistic people at all. We are not monistic. हमें कभी एक ही सच है, एक ही भगवान है, एक ही ठीक बात होती है, एक ही तरीका होता है सब काम करने का, हम नहीं मानते। सब ठीक है ना, तो सारे नहीं मानते ये चीजें। जैसे पूरी तारीफ मैंने देखा है, दे प्रेज अस फॉर आवर टॉलरेंस बट दे आर मोस्ट इनटॉलरेंट टुवर्ड्स अस, एंड इफ वी रिस्पॉन्ड
If we react, then they get angry with us. They say, no, you are very tolerant. Why are you responding? You should not respond. You remain tolerant. मतलब मार खाते रहो. अब वो तो नहीं होगा ना कि मार ही खाते रहो. बोलना तो पड़ेगा. Sir. जी. Sir, poetic में मैंने देखा कि grammars में बहुत वो रहता है. मतलब एक complex रहता है languages में. तो क्या उसमें मतलब उसको सरल भाषा में कैसे समझाएं? ग्रामर नहीं, आपको आपका टीचर अच्छा नहीं होगा. ग्रामर तो बहुत असेंशियल है हमारी एजुकेशन में, इंडियन एजुकेशन में. इवन मेरे टाइम पे भी, मैं गांव में पढ़ता था तो कच्ची पहली क्लास में जब हम जाते थे तो एक तख्ती होती थी, वुडन स्लेट, और एक स्लेट होती थी, एक मट्टी की दवात होती थी, और एक काने का राइटिंग पेन होता था, और एक स्लेटी होती थी. दीज वर द थिंग. दीज आर ऑल साइक्लेबल. ये रिसाइकल होते थे और इसी में सब काम. और दो चीजें पढ़ाई जाती थी. एक कायदा होता था छोटा सा, एक साल के बाद कायदा कहते थे उसको, छोटा का खा गा खा. अब उस जमाने में गा से गणेश होता था, अब गा से गधा हो गया है सेकुलरिज्म के कारण. तो वो चीजें जो हम सीखते हैं वो थोड़ी फर्क हो गई है ना. परंतु ग्रामर, व्याकरण और अरिथमेटिक, ये दो चीजें पढ़ाते थे शुरू में बस. अरिथमेटिक तो हमारे इधर, हमारे इधर तो हमारे दोस्त ही 10 लाइन हिंदी में लिख सकते. हाँ, तो ये तो ग्रामर मिस्टेक होगी. आप ये अंग्रेजी और अमेरिकन ने सिस्टम लाए ना कि ग्रामर मत पढ़ाओ, ग्रामर नहीं पढ़ानी चाहिए, प्रैक्टिस कराओ बस. So you make the people practice their mistakes. Don't correct them. I was a great opponent of this ELT. So the British people and the Americans, they never invited me to any their seminars or conferences, because they did once or twice, and I told them that you teach people to wag their tongue without having an idea in their head. तो जवान हिलाना सिखाते हो कि शुद्ध प्रोनाउंसिएशन करो क्वींस इंग्लिश की. सोचना नहीं है. ग्रामर मींस सोचना. ग्रामर इज ए टैक्सोनॉमी ऑफ थॉट. नाउन, नाम क्या होते हैं? आप जो भी चीजों की बात करते हो, क्वालिटीज होती हैं, ऑब्जेक्ट्स होते हैं, एक्शंस होते हैं, इवेंट्स होती हैं, स्टेट्स होती हैं, और वो अच्छे होते हैं, बुरे होते हैं, ये सब तो ग्रामर है. Noun, adjective, adverb, verb, है ना? और इनका प्रयोग. And then they teach you order, क्रम, sequence, बड़ा important होता है. क्रम is very important. तो grammar और arithmetic, they train your mind. I had a great teacher in school, in class 6 and 7, Brahmanand ji. क्या teacher थे, अद्भुत. वो 1949-50 में पढ़ाते थे जो चॉम्स्की ने 1957 में किताब लिखी, ट्रांसफॉर्मेशनल ग्रामर. वो हमको 49 में एग्जैक्टली ट्रांसफॉर्मेशनल ग्रामर पढ़ाते, और बोर्ड पे करवा के, एक को बुला के लिख राम ईट्स मैंगोज, दूसरे को पूछना ये क्या है, ये राम क्या है, मैंगो क्या है, अच्छा किसी को कहना अब इसका पैसे बनाओ, वो बोल के बनाता था. तीसरे चौथे को कहते थे तू लिख, और फिर कहते थे अच्छा, एक को कहते थे कि बता क्या क्या फर्क हो गया, ये कहाँ चला गया, ये कहाँ चला गया. अरे ब्रह्मानंद जी यूज टू टीच ट्रांसफॉर्मेशन ग्रामर टू अस व्हेन वी वर इन क्लास 6 इन 1947, 48, 49 एंड 50. बड़े ग्रेट टीचर थे, और सबसे ज्यादा पनिश अच्छे स्टूडेंट को करते थे. आई वॉज ए वेरी गुड स्टूडेंट. सबसे ज्यादा पनिशमेंट मुझे होती थी इफ आई मेड ए मिस्टेक. और वो मेरी सिस्टर जो दूसरे स्कूल में थी, वहां जाके वो मेरी तारीफ करते थे, और मैं सुनता था तो मेरा तो रोज कान पकड़ के घुमाते रहते हैं. वो इसलिए कि जो अच्छा स्टूडेंट है उसने गलती नहीं करनी, उसकी गलती निकालनी है. जो गलतियां करता है वो तो करता रहेगा, अपने आप सुधरेगा ना सुधरेगा. वी आर ग्रेट टीचर्स. अगर आपको ग्रामर का लव नहीं. इनफैक्ट फ्रॉम दैट डे, In fact, I taught in JNU. I used to teach Chomskyan linguistics. I used to teach structural linguistics. I am a professor of English literature.
But I used to teach linguistics. Then I started teaching Panini's grammar. I love teaching grammar. Grammar to badi adbhut cheez hai. Great training of the mind. Humne chhod diya na unke kehne pe, grammar mat padhao. Matlab dimag istemal mat karo. I am a fool. Am I a fool? I am a fool. Am I a fool? Pattern practice. Isko wo kehte the pattern practice.